अरअयत अल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन, भला तुमने उस शख्स को देखा जो रोज़े जज़ा को झुटलाता है। फ़ज़ालिक अल्लज़ी यदु'उल यतीम, ये वही बदबख्त है जो यतीम को धक्के देता है। वला यहुज़्ज़ु अला तआमिल मिस्कीन, और फकीर को खाना खिलाने के लिए लोगों को तरगीब नहीं देता। फ़वैलुल लिलमुसल्लीन, तो ऐसे नमाजियों की खराबी है। अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून, जो नमाज की तरफ से गाफिल रहते हैं। अल्लज़ीना हुम युराऊन, जो रियाकारी करते हैं। वयमनऊनल माऊन, और बरतने की चीजें आरियत नहीं देते।